माँ जी की रसोई में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज बनाने जा रहे हैं कच्चे हल्दी और अदरक का लड्डू। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। 100 ग्राम अदरक लिया है और 100 ग्राम कच्चा हल्दी लिया है और 200 ग्राम मूंगफली है, 100 ग्राम नारियल है, इसको ग्रेट कर लेंगे, और थोड़ा किशमिश है, 100 ग्राम छुआरा है, थोड़ा सा बादाम है, ये 100 ग्राम तिल है और थोड़ा सा काजू है। तो अदरक और हल्दी को हमने छील लिया है और धो के रख लिया है। इन दोनों चीज़ों को कद्दूकस करके हल्का सा मिक्सी में पीस लेंगे। तो पहले हल्दी को कद्दूकस कर लेते हैं। कच्ची हल्दी में बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं, बीमारियों से लड़ने में सहायक होते हैं। ये हमें कई बीमारियों से बचाता है। अदरक और हल्दी दोनों को अगर एक साथ यूज करते हैं तो बहुत ही फायदेमंद होता है। अदरक और हल्दी को हमने पीस के रख लिया है। अब मूंगफली को ड्राई रोस्ट करेंगे। मूंगफली को रोस्ट करके ठंडा कर लेंगे और इसका छिलका उतार के दरदरा पीस लेंगे। कढ़ाई गरम है ही, उसमें 2 चम्मच घी डालेंगे और बादाम और काजू को रोस्ट कर लेंगे, ताकि इसको भी हम जब ग्राइंड करें तो अच्छे से ग्राइंड हो जाए। तो ये बादाम है, इसको हम रोस्ट कर लेते हैं। बादाम भी प्रोटीन से भरा हुआ होता है, इसमें भी बहुत प्रोटीन होता है। तो ये जो आज का लड्डू है ना, वो बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक होने वाला है। ये 2 मिनट मैंने फ्राई किया है। अब इसके साथ काजू भी डाल देंगे, दोनों को साथ में फ्राई कर लेंगे। इसको भी साथ में करके 2 मिनट इसको भी फ्राई करेंगे। ये हमारा काजू और बादाम फ्राई हो गया है, इसको हम निकाल लेंगे। ये हमने काजू और बादाम को निकाल लिया है। अब थोड़ा सा घी इसमें बचा है, तो हम अब तिल को भी इसी में रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा 2-3 मिनट के लिए तिल को रोस्ट कर लेंगे, तो इसमें भी स्वाद बढ़ जाएगा। ये जो हम लड्डू बनाने जा रहे हैं ना, ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। कच्ची हल्दी और अदरक में बहुत सारे एंटी इन्फ्लेमेटरी यौगिक पाए जाते हैं। ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। कच्ची हल्दी ये शुगर लेवल को भी नियंत्रित करता है। एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं हल्दी में, जैसा कि जानते हैं। अब इसमें तिल में हमने नारियल ग्रेट किया हुआ डाल दिया है। हल्का सा उसको भी 2 मिनट फ्राई कर देंगे, तो टेस्ट अच्छा हो जाएगा। ये हल्का सा रोस्ट हो गया है, इसको हम निकाल लेंगे। कढ़ाई गरम है, इसमें फिर से 2-3 चम्मच घी डालेंगे। और जो हमने हल्दी और अदरक पीस के रखा है, उसको घी में फ्राई करेंगे। हल्के हल्के इसको फ्राई करेंगे। अभी अदरक को भी डाल देते हैं, दोनों को मिक्स करके भूनेंगे। हल्दी और अदरक में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तो ये हमारे स्वास्थ्य के लिए
बहुत अच्छा है। सर्दियों में तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। हमारे जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, अगर बॉडी में कहीं दर्द रहता हो तो वो इसमें बहुत फ़ायदा करता है। इसको स्लो गैस पे कम से कम 10 मिनट तक भूनेंगे, या जब तक ये घी ना छोड़ दे। जब चारों तरफ से घी छोड़ देगा तब हम और सारे इंग्रेडिएंट डालेंगे। अभी इसे भूनते हुए हमें 8 से 10 मिनट हो गए हैं। अब इसमें जो हमने छुहारा को काट के हल्का सा ग्राइंड करके रखा है उसको डाल देंगे, ताकि वो भी थोड़ा सा इसके साथ रोस्ट हो जाए, क्योंकि उसको पहले हमने रोस्ट नहीं किया था। तो इसमें मिक्स करके उसको भी रोस्ट कर लेंगे। इसको अच्छी तरह से इसके साथ भूनेंगे। 2 मिनट और भून देंगे तो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा छुहारा और अदरक में। अब हमने 100 ग्राम गुड़ लिया है, उसको इसमें मिक्स कर देंगे। गुड़ को अच्छी तरह मिक्स करके उसको मेल्ट होने तक इसको चलाते रहेंगे। ये है हमारा गुड़ धीरे धीरे मेल्ट हो गया है। इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो लड्डू कड़क हो जाएगा। हमारा गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। मेल्ट होने के बाद 1 मिनट और पकाएंगे। फिर इसमें हम सारे जो ये ड्राई फ्रूट और ये सब पीस के रखा है ना, सब डाल देंगे। मूंगफली, बादाम, काजू, तिल, सब इसमें मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। किशमिश भी डाल देंगे और गैस हमने बंद कर दिया है। गैस बंद करने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। ये हमारा लड्डू का मिश्रण तैयार हो गया है। अब हल्का सा ठंडा होगा तो हम इसका लड्डू बना के रख लेंगे। ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। अब इसमें जितने सारे इंग्रेडिएंट डाले हैं वो सब सेहत से भरपूर है। तो आप सर्दियों में ऐसा बना के एक लड्डू भी डेली खाएंगे तो एकदम सर्दी खांसी से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब और इसको लाइक करें और शेयर करें। देखिए कितना अच्छा लड्डू बन रहा है। इसको सर्दियों में बनाइए और पूरे फैमिली को खिलाइए, सबके लिए फ़ायदा है। ये हमारा लड्डू बनके तैयार है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।